जब हम बाबा अमरनाथ जी की पवित्र यात्रा पर जाते हैं तो हमें दर्शन होते हैं इस पवित्र शेषनाग झील के। पौराणिक कथाओं के अनुसार बताया जाता है कि जब भगवान शिव माता पार्वती जी को अमर कथा सुनाने के लिए पवित्र गुफा की तरफ बढ़ रहे थे, तब भगवान शिव ने अपने गले से उतारकर सर्पों को यहीं पर छोड़ दिया था और तब से इस झील को पवित्र शेषनाग झील के नाम से जाना जाता है। 24 घंटे में एक बार आज भी यहाँ पर शेषनाग के दर्शन अवश्य होते हैं, लेकिन किस्मत से।